आज मैं एक जादुई चीज बनाने वाली हूँ। वाओ, जादुई चीज। तो बात कुछ ऐसी है कि वैसे तो मैं उन पढ़ाकू स्टूडेंट में से बिल्कुल नहीं हूँ जो रात रात तक जग के पढ़ते हैं। मेरा फंडा क्लियर था, पढ़ाई पूरी हो या ना हो, नींद पूरी होनी चाहिए। और नींद भी कोई ऐसी वैसी नहीं, कान के नीचे बॉम्ब फोड़ लो, घर के नीचे से बारात निकलवा लो, चाहे ट्रेन जलवा लो, कुंभकर्ण की नींद थी। बट पता नहीं ऐसा क्या हुआ ड्यूरिंग माई कॉलेज फाइनल एग्जाम्स कि मुझे कई दिनों तक नींद ही नहीं आई। कई घरेलू नुस्खे ट्राई किए पर मुझे नींद फाइनली तब आई जब मम्मा ने इस जादुई चीज को खिड़की के पास लटकाया, और वो जादुई चीज थी ड्रीम कैचर।